उल्हासनगरच्या कॅम्प पास मधील विठ्ठलनगर परिसरात किरकोळ कारणावरून एका तरुणाचा पाठलाग करून वार करून जखमी केल्याची घटना घडली आहे या भरत भालेराव हा तरुण झाला आहे भरत हा शुक्रवारी सायंकाळी मित्रांसोबत दत्त मंदिर परिसरात उभा होता या भागातील गुन्हेगार आकाश कटारिया यानं किरकोळ कारणावरून चाकूने भरतवर हल्ला केला भरतच्या हातावर पायावर वार झाले असून त्याच्यावर शासकीय रुग्णालयात उपचार सुरू आहेत हल्ला नरोपी ने भरत का पाटला कर येऊन हल्ला करने का प्रयत्न किया गुन्हा दाखल करण्यात आला असून पोलीस अधिक तपास करता है मेरा लड़का उधर आज होली के निमित्त उधर खड़ा था सामने तो उसके दोस्त दो चार जन उधर खड़े थे तो एक गुन्गार क्षेत्र में का लड़का है कटारे आकाश कटारे वो वहां पे आया तो उसका सामने वाले बच्चे का कुछ हो गया तो ये छुड़ाने गया बोला क्या भाई छोटे बच्चे को क्यों क्यूँ तकलीफ दे रहा है तो बोला तेरे को क्या करने का है डायरेक्ट चाकू निकाला और उसको वार किया पेट पे वार करने वाला था वो झुक गया नीचे पैर में लग गया मैं खाना खाके निकले घर से बाहर निकला था करीबन साढ़े सात आठ बजे साढ़े सात बजा था उस दौरान मैं अपना दत्ता मंदिर है वहां पर उधर मैं रुका मेरे दोस्त से कुछ काम के जिन लोग के साथ में काम पे जाता था उन लोग से साथ में आज होली खा करके बातचीत कर रहा था कि उसको बुरा लगा कि वो सामने वाला बड़ा है तो इससे इतना क्यों ज्यादा बात कर रहा है करके वो मेरे पे डायरेक्ट आंग बिंग पे आने लगा डायरेक्ट गला पकड़ लिया और चाकू से वार बिर करने लगा मैं नीचे झुक गया तो मेरे पैर पे वार लग गया डिजिटल बातमीदारीच्या युगात अल्पावधीतच नावरूपाला आलेल्या आणि लाखो प्रेक्षकांच्या पसंतीस उतरलेल्या एकमत न्यूज चॅनलला इन्स्टाग्राम आणि फेसबुकवर फॉलो करा यूट्यूबवर सबस्क्राईब करा एकमत न्यूजशी संपर्क साधण्यासाठी सहा तीन आठ चार शून्य चार शून्य चार शून्य चार या क्रमांकावर कॉल करा बातमी म्हणजेच एकमत न्यूज